रोजाना ताज़ा खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। मौसम विभाग की भविष्यवाणी के बीच रूठा मानसून, अभी बारिश की उम्मीद नहीं। नई दिल्ली, JNN। मौसम विभाग की भारी बारिश की भविष्यवाणी के बीच गुरुवार को भी दिल्ली वासी सामान्य बारिश तक के लिए तरसते रहे। कहीं कहीं हल्की बारिश हुई, लेकिन उससे राहत मिलने की बजाय उमस और बढ़ जाने से परेशानी हुई। अभी अगले कई दिन तक कमोबेश ऐसी ही स्थिति बने रहने की संभावना है। स्काईमेट वेदर के मुख्य मौसम विज्ञानी महेश पलावत बताते हैं कि यूं तो मानसून के दौरान ऐसी स्थितियां बनती रहती हैं, लेकिन दिल्ली में कम बारिश होने से स्थानीय स्तर पर कोई मौसमी गतिविधि का नहीं होना भी है। न पश्चिमी विक्षोभ बन रहा है और न ही चक्रवाती हवा का क्षेत्र। इस वजह से मानसून NCR क्षेत्र और उत्तर प्रदेश में तो खूब बरस रहा है, लेकिन दिल्ली में आकर रूठ जाता है। अभी 4-5 दिन और ऐसी ही स्थिति बनी रहेगी। बारिश भी झमाझम नहीं होगी। गुरुवार को सुबह मौसम कुछ सुहावना रहा, लेकिन जैसे जैसे दिन चढ़ा उमस बढ़ती गई। कभी धूप तो कभी बादल छाए रहे, लेकिन लोग पसीने से तरबतर होते रहे। गुरुवार को दिल्ली का अधिकतम तापमान 37.8 तो न्यूनतम 28.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने गुरुवार को तेज बारिश की संभावना व्यक्त की थी, लेकिन सफदरजंग और लोधी रोड क्षेत्र में हल्की बूंदाबांदी दर्ज हुई। उमस का स्तर 56 से 77% तक बना रहा।